गाइस, मेरे चैनल आपका स्वागत है। आज हम करने वाले एक्सपेरिमेंट। देखो आप वोल्केनो एक्सपेरिमेंट करने वाले। चलो इसके लिए चाहिए आपको कलर, फूड कलर, विनेगर और बेकिंग सोडा। इसी का हमको और चम्मच और एक खाली डब्बा। तो उसको दिखाने के लिए पहले हमको फूड कलर डालना पड़ेगा इसके अंदर। दिखाते रुक जाइए आप। ये मेरी बहन है, कर रही है मेरे को डिस्टर्ब। पहले फूड कलर को डालने का है, ठीक है। इसमें ठीक है, डाल दिए फूड कलर को। अब फिर इसमें डालने का है विनेगर डालने के दो। विनेगर डाल देते पहले इसके अंदर। रुक दे रहे हो गया। अब रुक जाइए आप। अब ये जादू देखिए। अब हम डाल देंगे इसके अंदर बेकिंग सोडा। इससे पहले इसको अच्छे से मिक्स करने का है। इसको अच्छे से मिक्स करो, अच्छे से मिक्स करो। तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करो। पहले आप चैनल को सब्सक्राइब इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अब डालो इसके अंदर। अब देखो मेरा जादू मंत्र तो सिकंदर की चाल। कैसा लगा आपको ये वाला? कैसा लगा? अच्छा लगा ना? वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देने का है।